हेलो व्यूवर्स, अस्सलाम वालेकुम। मैं ये अपनी पहली वीडियो शेयर करना चाहता हूँ अपने पैरोट्स की। मैं आपको ये दिखाना चाहता हूँ कि मेरे को ये तोते लाए अभी 1 हफ़्ते हुए हैं और एक मेरी जोड़ी मटकी बॉक्स में जाना स्टार्ट कर दिया है उसने, और एक तोती ने तकरीबन अंडे और बच्चा देना स्टार्ट कर दिए हैं। अभी मैं आपके साथ ये शेयर करूँगा। प्लीज़ लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगर आप मेरी और ऐसी वीडियोज़ देखना चाहते हैं तो बेल आइकन को क्लिक कर दीजिएगा। अभी आप ये देख सकते हैं कि मेरे ये तकरीबन 6 तोते हैं। मैं अभी लाया हूँ, 2 पहले से ही थे मेरे पास जिन्होंने अंडे और बहुत अच्छी ब्रीड की है। तो मैं उस वजह से भी अपनी छोटी सी मेरी कॉलोनी है, मैं अपना अभी और भी आगे जाना चाहता हूँ। मैं अपनी और भी फ़ायदा करना चाहता हूँ। आपके साथ शेयर करते हैं कि मेरे अगले वीडियोस में क्या क्या आता है। अभी आप ये देख सकते हैं मेरे पैरोट्स। ये एक मेल है। मैं आपको दिखा सकता हूँ कि एक तोती मटकी में है जिन्होंने अंडे और बच्चे दिए हैं। सॉरी, मैं आपको डिस्टर्ब कर रहा हूँ, थोड़ा और आप देख सकते हैं ये एक मेरा स्मेल है। और इस मटकी में देखते हैं इसमें कुछ नहीं है। और बॉक्स में एक अंडा है, हाँ एक अंडा है। और इस बॉक्स में देखें आप, ये खाली है बॉक्स। हाँ जी, ये बिल्कुल खाली है। अभी हम नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं इंशाल्लाह। मैं आपको ये दिखाना चाहूँगा कि मेरी नेक्स्ट वीडियो में मुझे क्या फ़ायदे मिलते हैं, और मैं इंशाल्लाह कुछ और पैरोट्स भी लाऊँगा और थोड़ी कॉलोनी अपनी बड़ी भी करूँगा इंशाल्लाह। फिर देखते हैं अगली वीडियो में क्या होता है।